Students, welcome you all to our YouTube channel. How are you all? I hope you all must be fine and enjoying your studies through our YouTube channel. And daily, you might be enhancing your knowledge and knowing more and more about education and its vast ocean of knowledge. Students, today we will be discussing one of the most important part of economics, that is poverty. We can say poverty is a curse to the society. If the number of population in one's country is living below the poverty line, that means they are not able to fulfill their basic requirements of life. That means it shows, it signifies that yet the country is very poor. That's why poverty as a challenge. It is treated as a challenge. Why? Because it is a challenge that we have to overcome the poverty in order that we should be proceeding further in the race of development of a country. Okay? If we say that this country is a rich, developed or developing country, or a poor developed country, or a developing country, or underdeveloped country, the most important part is played by the poverty. That means if the number of citizens are living below the poverty line, which signifies that they are not able to fulfill their basic requirement of the life, that is food, clothes, shelter, roti, kapda aur makan, jisko hum kahe. आजकल तो एजुकेशन भी है, रोटी कपड़ा मकान, एजुकेशन हेल्थ, तो उसको हम कहेंगे कि वो पॉवर्टी लाइन के नीचे है. और जिस भी कंट्री में उसकी जो जनसंख्या होती है, जिसमें आम सिटीजन्स होते हैं, जिसमें उनकी तादाद ज्यादा होती है, तो वो ये सिग्निफाइज करता है कि वो कंट्री पुअर है. ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ अगर हमें डेवलप्ड कंट्री कहलाना है, इफ यू वांट दैट वी आर शोइंग it should be shown in the developing country or a developed country, then the number of people who are not able to fulfill their basic requirement should be very, very low. If we talk about India, yet 27 crore people of our country are living below the poverty line. That means they are not able to fulfill their basic requirement of food, house, clothes, education and health facilities. But who is poor? Lekin poor hai kaun? Landless laborers. Hum log ne Palanpur ki story mein bhi padha tha ki jo kisan hote hain और जिनके पास लैंड नहीं होती है, दे आर बाउंड, दे आर, दे डोंट हैव एनी अदर ऑप्शन, तो वो लोग बड़े बड़े जमींदारों के यहाँ काम करते हैं. उनको जो भी मिल जाता है 45 रुपीज 50 रुपीज पर डे, दे आर लुकिंग आफ्टर देयर फैमिली ऑन दैट स्मॉल अमाउंट, इज इट. सो व्हाट हैपेंड, दिस लैंडलेस फार्मर्स विच डू नॉट हैव देयर ओन लैंड और द लैंड विच इज देयर विच इज वेरी स्मॉल. If they are having 4 to 5 brothers, the land is divided. Now A will be giving this much piece of land, B will be giving this much, C will be giving this much. Again, so what is this? This much amount of land they are having, so they are not able to fulfill their basic requirement of their family members. So the standard of living keeps on decreasing. These landless farmers are bound, they don't have any other option apart to work on the field of big landlords who are having bigger land. They cannot cultivate the whole land at their own. So they don't have any other option to work in somebody other's field. जब उनके पास कुछ भी त्योहार होता है, शादी ब्याह हुआ या कोई बीमार पड़ जाता है, तो उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, वो इन लोगों से पैसे लेते हैं.
ब्याज पे पैसे लेते हैं और उस रेंट को चुकाते चुकाते उनकी पूरी जिंदगी जो है वो चली जाती है। लेकिन उस विशेष सर्कल में वो लोग फंस जाते हैं कि पहले इंटरेस्ट देना है, फिर बेसिक है प्रिंसिपल अमाउंट देना, फिर इंटरेस्ट हो और ब्याज के ऊपर ब्याज चलता चला जाता है और वो इस जो चक्रव्यूह है उसमें वो फंस के रह जाते हैं। तो ये जो लैंडलेस फार्मर्स है, जो लैंडलेस लेबर्स हैं, वो बाउंड है या तो वो जमींदारों के पीछे काम करें, ठीक है। तो एक तो ये कंडीशन हो जाती है जिसके कारण उनकी परिस्थिति जो है बद से बदतर होती जाती है। पीपल इन ओवर क्राउडेड झुग्गी, जो बड़ी बड़ी शहर होते हैं, मल्टी मेट्रोपॉलिटन सिटी जिसको हम कह सकते हैं, इन दैट ये नहीं है कि भाई बम्बई दिल्ली या बंगाल में सब रह रहे हैं तो बहुत ही अच्छी होंगे। पीपल डोंट हैव एनी हाउसेस टू लिव इन, तो वो फ्लाईओवर्स के नीचे रहकर भी अपनी पूरी जिंदगी बिता देते हैं, ठीक है। या फिर ऐसी सोसाइटी में रहते हैं जहां पे एक छोटा सा झुग्गी झोपड़ी में रहने के लिए विवश है, तो वहां पे कोई सैनिटेशन की फैसिलिटी नहीं है, बहुत ही अनहाइजीनिक है जगह, बट सिर झुकाने के लिए कोई जगह तो चाहिए। तो झुग्गी में रह के अपना दिहाड़ी पे काम कर रहे हैं, कहीं कंस्ट्रक्शन काम वर्क चल रहा है तो दे आर गोइंग टू वर्क ऑन देयर फील्ड, कहीं पे बोर्ड पॉलिशिंग का काम कर रहे हैं, चाय पे छोटे छोटे बच्चे चाइल्ड लेबर का काम कर रहे हैं, ढाबों पे जाके बर्तन मांज रहे हैं या न्यूज़पेपर का बेचने का काम कर रहे हैं, ठीक है। लेडीज हैं वो घर घर जाके झाड़ू पोछा बर्तन कपड़े छोटे मोटे काम जो भी उनको मिल सकता है वो ये कर रहे हैं। या फिर बहुत ज्यादा फैमिली मेंबर्स होते हैं, एक ही फैमिली के अंदर 5-6 बच्चे हैं छोटे छोटे, और जो बड़ी लड़की है तो बस अपने छोटे भाइयों का ख्याल रखने में और उनको खिलाने में पूरी जिंदगी बिता देते हैं। क्यों? क्योंकि पेरेंट्स जो है वो काम पर गए हैं, अगर वो पेरेंट्स काम पर नहीं जाएंगे तो घर में चूल्हा उस पर नहीं जल पाएगा। तो इन लोगों के लिए जो बेसिक रिक्वायरमेंट होती है लाइफ की वो बहुत ही बड़ी चीज हो जाती है। बेगर्स विद चिल्ड्रन, जो बेगर्स हो हैं मंदिर में गुरुद्वारे में फुटपाथ पर सड़कों पर या किसी भी पब्लिक प्लेस पे आपने देखा होगा, वहां पे क्या है भीख मांगते हुए लोग मिल जाते हैं, तो उन लोगों का क्या है लिविंग स्टैंडर्ड, वो सब है तो हमारी आबादी का ही हिस्सा है ना। दे आर पीपल ऑफ आवर कंट्री, बट हमारी एक अहम आबादी का हिस्सा जो वो वोट भी देते हैं, उनका सरकार क्या करती है, वो उस 27 करोड़ में वो पॉपुलेशन आती है जो वो पॉवर्टी लाइन के नीचे है, ठीक है। तो ये इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट दैट दे शुड बी टेकिंग सर्टेन मेजर्स टू ब्रिंग दीज 27 करोड़ पीपल अबव द पॉवर्टी लाइन, कि उनके बच्चों को बेसिक रिक्वायरमेंट जो है वो फुलफिल करने के लिए चीजें मिल जाए। होता क्या है कि ये सर्कल क्यों स्टार्ट होता है, जैसे कि इस चीज में हम लोगों ने पढ़ा कि सी है डी ई एफ, ऐसे सारे भाइयों में इतनी छोटी छोटी सी जमीन बढ़ गई, अब वो इतनी छोटी जमीन पे क्या उगा पाएंगे, ज्यादा अपने घर परिवार का पालन पोषण करना बहुत ही मुश्किल की बात हो जाती है, ठीक है। तो उनको कोई ऑप्शन नहीं है सिवाय भाई इनके यहाँ जाके काम करो, या फिर यहाँ पे नहीं काम कर पाएंगे तो भाई शहर में जाओ, शहर में और भी मारामारी है, वहां पे तो कम से कम यहाँ पे ताकि भी चलो भी अपने घर पे है, घर की जमीन है कुछ नहीं है, तो अब थोड़ी बहुत जो भी है अपना अपना घर तो है, झुग्गी झोपड़ी ही सही, अब शहरों में जाके झुग्गी झोपड़ी में रहने के लिए भी पैसे देने पड़ते हैं, ठीक है। छोटा मोटा घर भी है उसके बाद उनको दे हैव टू पे समथिंग फॉर इट, दिस इज अ कंडीशन। अपार्ट फ्रॉम इट व्हेन दे आर वर्किंग आउटसाइड देयर होम इन बिग सिटीज दे हैव टू गिव सर्टेन अमाउंट ऑफ सेंड सर्टेन अमाउंट ऑफ मनी टू देयर पेरेंट्स ऑल्सो, इसी उम्मीद से उनके पेरेंट्स ने उनको बाहर भेजा है कि भाई यहाँ पे तो कुछ हो नहीं पा रहा है तो आप शहर में जाके कुछ ट्राई कर लीजिए, चाहे वो रिक्शा पुलिंग का ही काम क्यों ना हो, दीवारों पे पेंट करने का काम है, बिल्डिंग पे दिहाड़ी पे लोग काम कर रहे हैं, ठीक है, बिल्डिंग बनाने का काम, बहुत सारे काम है जिसमें कहीं ना कहीं इंसान इंगेज है, दे आर ट्राइंग टू वर्क समथिंग फॉर देयर फैमिली बिकॉज अल्टीमेटली देयर फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज लाई ऑन देयर शोल्डर्स, तो दे आर बिजी
then it is a burden on their family also, apart from fulfilling their basic requirements, they have to spend certain amount of money to in the village also to their old parents. Fine, because they have sent their children to the big cities to earn something for their livelihood. Now the condition becomes worse to worse because huge family is there. किसी को अगर family member में कोई भी बीमारी हो जाती है, रोग हो जाता है, उसका treatment कराने में, ठीक है, या फिर शादी ब्याह जैसे function आ गया उसमें के लिए वो कर्ज लेना पड़ता है, तो ये जो basic जो requirements होती है वो फुलफिल नहीं कर पाती है. उन्हीं लोगों को हम ये कह पाते हैं दीज पर्सन आर द पुअर पर्सन इन अ कंट्री. एंड इफ अ कंट्री वॉन्ट्स दैट दे शुड बी सक्सीडिंग फॉर द डेवलपिंग देन अ कंट्री हैज टू मेक अ पॉलिसी, गवर्नमेंट हैज टू मेक अ पॉलिसी दैट दिस 27 करोड़ नंबर शुड बी रिड्यूस्ड एज सून एज पॉसिबल. सो लेट्स study how these can be done. Now let's study what are the main causes of poverty. आखिर poverty आई क्यों? पहले से हमें पता है कि हमारे country को सोने की चिड़िया कहा जाता था, है ना? तो आखिर जो country सोने की चिड़िया कहा जाता था उसमें 27 करोड़ लोग poverty line के नीचे क्यों रह रहे हैं? ऐसा क्या हो गया कि ऐसी situation आ पड़ी? Let's see. At the time when India was called as a most attractive place for the foreign travelers, तो ये इंडिया में आक्रमणकारी में बहुत ज्यादा आए, ठीक है, ये जो यहाँ का हमारा जो एरिया है पंजाब और गुजरात राजस्थान के साइड का, यहाँ पे तो हमारे हिमालयस हो गए इंडिया में, ठीक है, तो यहां से अक्सर फॉरेनर्स अटैक करने वाले आते रहे, ठीक है. तो इन्होंने क्या किया, जब यूरोपियन कंट्री के अराइवल से पहले इन्होंने इंडिया में आए और खूब लूटपाट की, जितना भी सोना चांदी हीरे जवाहरात और वैल्यूएबल चीजें वो लेके जा सकते थे वो लेके गए, मंदिर लूटे और बहुत सारे जितना भी वो लोग लूट सकते थे. उनका काम ही ये था कि आइए और खूब धन दौलत जायदाद से भरा ये कंट्री है उसको लूटिए और वो अपने कंट्री में ले आकर उसको महंगे दामों पे बेचते थे या फिर वहां पे सेटल हो जाते थे. तो ये तो हो गया, अभी फॉरेन अटैक्स बहुत आए जिसके कारण हमारी कंडीशन खराब हुई. उसके बाद जो ब्रिटिश रूल था एट दैट टाइम ऑल्सो दे हैव मेड इट द मोर पुअर कंट्री. व्हाई? बिकॉज दे इन द नेम ऑफ डेवलपमेंट दे हैव डन नथिंग, ओके, but they kept on using our wealth, our resources, our power for fulfilling their dreams and desires, right? So what happened, the poor farmers, you might have studied in history also, they were not able to grow the crops in their farm also because they were bound to grow indigo and things like that which will be beneficial for their country. So the foreign rules or the British attacks, British rule has exploited in Indian culture also, Indian agriculture also, because the farmers were becoming poorer, they were bound to grow the crops which were asked by the Britishers to grow, and for more than 200 years they have ruled and they have just taken all the good things, all the valuable things which we are having. So this foreign attacks on the British rules has affected our economy at a very large scale. After independence, when we have got the independence, our economy was very unstable. The condition of the Indian farmer was very poor, but few of the states in our economy were able to develop, and these states were like Punjab, Haryana, some parts of western Uttar Pradesh, fine, Bengal, these were able to developed as compared to the other rest of the world, part of the country, because over here the Green Revolution was quite successful as compared to the other parts of the country. So these states have quite developed economy as compared to the rest of the states in India.
So what happened? These foreign attackers has came, ruled, ruined all our wealth and economic power which we had. These Britishers has made our economy worst. Then poor condition has become to the landless laborers, the farmers. We have studied in history all that zamindari system was there. Then the farmers which were having small piece of their land, their condition was very miserable. Then unemployment. अब जिनके पास लैंडलेस फार्मर्स हैं, खुद के लिए काम नहीं है, जमीन नहीं है, तो वो भी दूसरे पे निर्भर है और दूसरे पे निर्भर पे खेती में भी हमेशा साल भर तो काम है नहीं। जब एक बार ये खेती कर दी गई, प्लांट्स लगा दिए गए, तो जब उसके कटाई का सीजन आएगा तब वो कटेगा, लेकिन वो कुछ ड्यूरेशन में तो अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट हो गई ना, उस टाइम मजदूर क्या करेगा, तो वो शहर की तरफ कुछ भागते हैं। तो वो जिनके पास खेती बाड़ी है तो वो भी इक्वली हमेशा वो परमानेंट सोर्स ऑफ इनकम नहीं दे सकती है खेती बाड़ी, तो इसलिए वो अनएम्प्लॉयमेंट भी थी, जितने लोग हैं उस हिसाब से मजदूरी या काम उनको नहीं मिल पाता है। फिर साइज ऑफ फैमिली, इलेक्ट्रिसिटी रहती है, लोगों में जागरूकता नहीं है, तो फैमिली की साइज भी बहुत बड़ी हुआ करती थी उस टाइम की। तो उसमें क्या है कि जब लोगों का ये मानना था कि जितनी हमारे हाथ, जितने घर में जितने मेंबर होंगे उतने हमारे पास हाथ होंगे, उतनी हाथ होंगे तो हम खेतों में और बेहतर ढंग से काम कर पाएंगे। ठीक है, मान लीजिए इतना इतनी जमीन है और यहाँ पे सिर्फ रहने वाले दो हैं, तो मतलब सिर्फ दो ही हमारे पास चार हाथ पैर हुए काम करने के लिए, लेकिन अगर हमारे पास चार से छह लोग और हैं हमारे पास, तब हमारे पास और हाथ बढ़ गए और हम लोग खेतों में और बेहतर ढंग से काम कर पाएंगे। दिस वॉज द मेंटालिटी ऑफ द पीपल, लेकिन ये नहीं है। तो लोगों को खाना पीना, रोटी, कपड़ा, मकान, सब चीजों की रिक्वायरमेंट है। अब मान लीजिए इसका ये बेटा है, तो इसमें जब पार्टीशन होगा तो जमीन और कम होती जाती है। तब क्या है, जमीन और धीरे धीरे कम होती गई और डिवीजन बढ़ता गया। अब जब आपस में होगा तो ये साइज ऑफ द फैमिली, उनकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करना, शादी ब्याह सब चीज, तो वो जो पैसे की रिक्वायरमेंट है वो और बढ़ेगी और जो कंडीशन है वो पुअर हो जाती है। ठीक है, लैक ऑफ एजुकेशन, लोगों में उतनी जागरूकता ही नहीं है कि भाई हमें फैमिली को छोटे रखने का क्या एडवांटेज है, या फिर एजुकेशन ही नहीं है लोगों के पास कि वो अपने बच्चों को स्कूल भेज सके। जब व्हेन द गवर्नमेंट हैज टेकन इनिशिएटिव कि यस वी विल बी स्टार्टिंग प्रोवाइडिंग एजुकेशन, फ्री गवर्नमेंट स्कूल्स आर बीइंग मेड इन विच दे हैव अर्लियर दे हैव सेड दैट दे वी विल बी प्रोवाइडिंग द मील्स, मीन्स द व्हीट एंड राइस विल बी प्रोवाइडेड टू द स्टूडेंट्स, इवन दो द सिटीजंस हैव नॉट कोऑपरेटेड विद द गवर्नमेंट। व्हाट दे हैव डन, दे हैव written their, admitted their ward into 2 to 3 school in search of meal, that wheat and rice you will be getting from one school also, from the second school also, and from the third school also. You don't have to go to school, work in the field, and at the same time you will be getting the meal, that food you will be going to school. So it was not so fruitful. Then again has government has taken norm, no, now students will be provided free meal in the school itself. That means now the school students will be coming, children will be coming to the school, they will be studying, they will be having their lunch break, the food will be cooked in the school campus, they will be eating their food and again they will be studying. Fine. So this much government has also taken initiative ki, yes, providing education to our future generation is very, very important. Fine. Poor health. If somebody is having a poor health, that communicable diseases transfer to the other person also, because they are not having so much of money to get the proper treatment. Child labor, बहुत ज़्यादा लंबी family है, जो elderly brother है, sister है,
भेज दिया उनको ढाबे पे काम करने के लिए, कुछ भी काम करने के लिए, लोग मजबूर है ये करने के लिए। क्यों? क्योंकि इतनी बड़ी फैमिली है, सबके पास पेट है, सबके पेट को भरना उनकी मजबूरी है। एक अकेला पिता कहाँ तक सबके पेट की को भरता फिरेगा, ठीक है। तो उनकी माँ भी मजबूर होती है कि खेतों में काम कर रही है या फिर दिन भर लकड़ियां बीनने का काम कर रही है कि भाई घर का चूल्हा जल सके। दूसरे क्या, जो भी काम मिल सकता है, झाड़ू पोछा बर्तन कपड़े जैसे भी मिल सकता है काम, दे आर ट्राइंग टू वर्क फॉर देयर फैमिली मेंबर। जो एल्डरली लोग हैं, बच्चे हैं, तो घर के सारे जो छोटे छोटे भाई बहन है उनको ख्याल रखने के लिए, घर का खाना बनाने के लिए, इन्हीं सब में लगे रहते हैं। चाइल्ड लेबर बहुत बढ़ जाता है इस टाइम। हेल्पलेस, कुछ काम करने के लिए, पेट भरने के लिए कुछ कमाना पड़ेगा, तो कुछ भी काम मिलेगा तो उनको करना पड़ता है, ये उनकी मजबूरी हो जाती है। क्योंकि हम लोगों की इकोनॉमी जिस स्टेट पे आई थी 1947 पे, वहां पे हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट उतना नहीं हो पाया था। यू माइट हैव स्टडीड फ्रॉम योर ग्रैंड पेरेंट्स ऑल्सो की घर में खेत में जो अनाज होता था उस टाइम हम लोग के यहाँ इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, फर्टिलाइजर्स, केमिकल्स का प्रयोग नहीं होता था। जो बड़े फार्म पे होते थे उसमें जो प्रोडक्शन होता था उसकी क्वांटिटी जो है वो लो होती थी। आजकल इतनी फील्ड में हम लोग मॉडर्न टेक्निक के थ्रू, मॉडर्न फर्टिलाइजर और दिस एंड दैट यूज करके इतनी सी फील्ड में हम प्रोडक्शन ज्यादा कर ले रहे हैं। एट दैट टाइम दैट वॉज नॉट पॉसिबल। सो दैट्स वाई इग्नोरेंस वॉज देयर अमंग सम पीपल अबाउट हैविंग स्मॉल फैमिलीज, हाउ दे कैन लुक आफ्टर देयर फैमिली मेंबर्स। सो दिस वॉज द मेन कॉज ऑफ इंडियन पॉवर्टी। Fine, and this was the main reason that earlier जो देश सोने की चिड़िया कहलाता था, आज उसमें 27 करोड़ लोग पॉवर्टी लाइन के नीचे रह रहे हैं। Reasons ये सारे हैं कि लोगों के पास अनएम्प्लॉयमेंट है, आज काम मिल गया कल का हमें भरोसा नहीं है, ठीक है। सीजनल फार्मिंग है, सीजन आएगा तो हमें नौकरी मिल जाएगी, व्यापार चलेगा हमारा, लेकिन जब नहीं है तब भी तो पेट भरना है ना, उस पेट भरने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा। सो व्हाट आर द थिंग्स व्हिच दे कैन डू? फाइन, सो वी विल बी स्टडीइंग मोर एंड मोर अबाउट पॉवर्टी इन आवर अपकमिंग लेक्चर। सो बाय दैट टाइम कीप वॉचिंग एंड कीप लर्निंग। यस फ्रेंड्स, नाउ वी विल बी स्टडीइंग अबाउट इंडिकेटर्स ऑफ पॉवर्टी। लाइक व्हेन वी हैव अ स्विच बोर्ड, दिस स्विचेस आर बीइंग मेड, देन दिस switchboard has an indicator which tells us that yes, light is there or not. In the same way, if we talk about poverty, we have certain indicators which tell that persons are below the poverty line or they are poor or a richer person. What are they? Let's see. Levels of income and consumption. Levels of income, how many sources of income they are having. Like suppose one person is there, fine, and his wife is also there and both of them are working. This person is earning 50,000 per month. His wife is also earning 50,000 per month. They are having two children, right? And apart from it, they are running one business also. So they are earning suppose 50,000 from their business also. So daily, that means on after 1 month, they are having 1.5 lakhs money. But on the second hand, if we say only one person is there and his wife, his children, so many children they are having, and all these person are being dependent upon this one person, and this person is only earning 5,000 per month, and they are living in a certain area in which they are having to fulfill they have to give their house rent also, fine, and electricity supply and everything. So you can imagine the difference in their living standard. Why? Because levels of income, they are having two persons are there, they are educated and doing well to do job. They have started another business also in which they are having a small family and they are living a very good life. On the other hand, only one sole person is there. He is not much educated. Whatever skill, talent he is having is his
स्ट्रॉन्ग विल पावर टू डू समथिंग फॉर हिज फैमिली. वो सिर्फ मेहनत मजदूरी का काम कर सकता है, उसे वो 5,000 रुपए अगर महीने कमा लेता है तो उसके पास उसको घर परिवार के लिए गांव में भी कुछ पैसे उसको भेजने हैं और अपनी बीवी बच्चे जो बच्चे भी बहुत सारे हैं उनका पालन पोषण भी करना है. तो ये हुआ कि लेवल्स ऑफ इनकम कितनी और कंजम्पशन. अब इनमें देखिए इनकम तो इतनी हुई, कंजम्पशन के लिए कितने लोग हैं, ये महज 4 लोग और इसमें बहुत सारे लोग हैं. ठीक है, तो दैट्स व्हाई हमेशा गवर्नमेंट कहती है कि स्मॉल फैमिली, छोटा परिवार, सुख का आधार, हम दो, हमारे दो. ये क्यों होता है कि जितने फैमिली मेंबर्स होंगे कंजम्पशन उतना ही ज्यादा होगा और फैमिली मेंबर्स कम है तो कंजम्पशन भी कम है. फाइन, एक तो ये हो गया भाई एक तरीका पता लगाने का लेवल्स ऑफ इनकम. नेक्स्ट वन इज लिटरेसी लेवल, कितना पर्सन एजुकेटेड है. इफ अ पर्सन आर वेल एजुकेटेड इनफ दैट मीन्स देयर लिविंग स्टैंडर्ड इज गुड, दे आर नॉट पुअर बिकॉज दे आर लिटरेट इनफ. फाइन, लिटरेसी जितना पैसा होगा ओनली देन दे आर एबल टू सेंड देयर वॉर्ड टू द गुड स्कूल्स एंड कॉलेजेस फॉर हायर स्टडीज एंड थिंग्स लाइक दैट. देन इज लैक ऑफ जनरल रेजिस्टेंस ड्यू टू मलन्यूट्रिशन. मलन्यूट्रिशन मीन्स कुपोषण, जिसको कहते हैं जो बेसिक रिक्वायरमेंट चाहिए एक व्यक्ति विशेष को जब वो नहीं मिल पाती है उतना, तो हम उसको बोलते हैं कुपोषण का शिकार होना. जैसे कि आप लोगों ने टीवी एडवर्टीजमेंट और मैसेजेस आते रहते हैं दूरदर्शन वगैरह पे या न्यूज पेपर्स वगैरह पे कि आप लोगों ने देखा होगा कि जो प्रेग्नेंट लेडी होती है वो बहुत ही छोटी बहुत ही कमजोर शिशु को जन्म देती है, नवजात बच्चा जो होता है. क्यों होता है? क्योंकि लैक ऑफ न्यूट्रिशन था. उसमें की भी कई रीजंस होते हैं कि क्विक बर्थ ऑफ सो मेनी चिल्ड्रेन डेली ऑन द बेसिस दैट मींस एवरी ईयर दे आर गिविंग बर्थ टू सो मेनी चिल्ड्रेन. फाइन, एंड द नंबर ऑफ फैमिली मेंबर्स आर वेरी हार्ड, सो द प्रॉपर देयर इज अ लैक ऑफ प्रॉपर हेल्थ फॉर बोथ फॉर द मदर एंड फॉर हर स्मॉल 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 किड्स ऑल्सो. सो दैट ओनली वन फादर इज देयर टू turn their daily bread, that also he is doing so much of hard work. In return, the basic requirement which is needed for him is not so enough to fulfill his need. So these are the things which affects a lot. Then is lack of access to healthcare. Healthcare ke liye koi nahi, agar koi bimar pad gaya to usko recovery ke liye usko hospital le jane ke liye ya fir uske treatment karane ke liye unko utne paise nahi hote hain, या फिर अगर कोई कॉम्युनिकेबल डिजीज हो गई जो एक से दूसरे को फैलती है तो पूरी फैमिली को फैल जाती है. क्यों? क्योंकि उनके पास इतने रिसोर्सेज नहीं हो पाते कि वो उससे निजात पा सके. ठीक है, देन इज लैक ऑफ जॉब अपॉर्चुनिटीज. भाई एक ही पर्सन है जो कुछ काम कर सकता है, जब उसकी भी जॉब चली जाती है तो पूरी फैमिली इफेक्ट होती है उससे. ठीक है, या फिर जब तो हम लोगों ने जो लैंडर्स लेबर्स या फार्मर्स के बारे में बात की कि एक व्यक्ति विशेष है जो उसके लिए सब काम करते हैं, अगर वो ढंग से काम नहीं हो पाता है किसी भी कारणवश तो उनको पैसे की बहुत ही प्रॉब्लम हो जाती है. या फिर जो फार्मिंग होती है एट दैट टाइम इट इज अ सीजनल वर्क फॉर 2 to 3 months दे आर अगेन अनएम्प्लॉयड बट दे हैव टू फुलफिल देयर बेसिक रिक्वायरमेंट फॉर 2 to 3 months. हाउ they are going to arrange their money. So lack of employment and lack of job opportunities are also there. If a person is not skilled enough, उनके पास ज्यादा job opportunities नहीं होती हैं, तो उनके पास skill नहीं है, तो कहाँ से वो job को लेके आएंगे? Lack of access to safe drinking water and sanitation etc. You have studied in science also that so many kind of waterborne diseases or communicable diseases are born through drinking contaminated water. And proper lack of proper sanitation facilities. So these are the things which are access to the diseases. Fine. So if a person is lacking all those above things, then we can say that person or that family is poor enough. Fine. So if we want that one should be having a good income, then levels of income should be increased and the consumption should be decreased. For decreasing the consumption, we mean that there should be lack of excess number of family members. Fine. Now, there are certain terms nowadays which are being used in economics, which is
सोशल एक्सक्लूजन, एक्सक्लूजन का मतलब कि हम सोसाइटी से उन व्यक्ति विशेषों को अलग कर देते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जैसे कि हमारे फैमिली में, हमारे इंडियन कल्चर में कास्ट सिस्टम होता था, अनटचेबिलिटी होती थी कि वी आर रिच पीपल, वी आर बिलोंगिंग टू अ हायर कास्ट एंड सोसाइटी, सो यू untouchables or backward caste of people, you don't have to live with us, you have to make a proper distance with us, you have to build up your society at a far away places, away from our campus where we people are living. So in the same way, nowadays this social education is there in which these poor people are treated as an external sources and they are not being allowed to live with the people which are of higher class. Fine. इनको झुग्गी झोपड़ी में रहने के लिए कह दिया कि आप वहीं पे रहिए, लेकिन हमारे यहाँ पर आके हमारी सोसाइटी में हम लोगों के जैसे लिविंग स्टैंडर्ड अपना मत मेंटेन करिए. वैसे भी वो लोग इतना नहीं मेंटेन कर पाएंगे, बट दे आर बीइंग एक्सक्लूडेड फ्रॉम देयर सोसाइटी, ठीक है. ये तो ऑलरेडी भी पुअर होते हैं और उनको बोलते हैं कि आप अपना सोसाइटी जो है कहीं अलग दूर बना लीजिए, जैसे कि पहले अनटचेबल्स के साथ हुआ करता था. नेक्स्ट वन इज वल्नरेबिलिटी. इसमें क्या होता है कि चांसेस होते हैं एक पर्सन के कि लोग नियर फ्यूचर में जाके पुअर हो जाएंगे. जैसे कि अब इस व्यक्ति विशेष को देख लिया जाए, इफ दिस इज द ओनली मेल अर्निंग पर्सन इन द फैमिली, सपोज दिस पर्सन डाइज, देन who is going to look after his whole family members, that is basic requirement. जो भी घर में इनकम आती थी वो तो चले गई. Now his wife, his so many children, his parents, who is going to look after them? Then इनको हम ये बोल देते हैं कि भाई आने वाले भविष्य में ये लोग poor हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि छोटे छोटे बच्चे हैं और इनकी जो इनकी बेटो रह गई है या बूढ़े बुजुर्ग माता पिता है उनको look after करने वाला कोई नहीं है. अगर फ्यूचर में कोई भी नेचुरल कैलामिटी आती है, आंधी तूफान बारिश सुनामी आ गई, अर्थक्वेक आ गया, सो मेनी थिंग्स, देन दीज आर द फैमिलीज विच आर मोस्ट अफेक्टेड बाय दीज काइंड ऑफ नेचुरल डिजास्टर, या फिर ह्यूमन मेड डिजास्टर, बॉम्ब ब्लास्ट हो गया या टेररिज्म अटैक हो गया, तो दीज आर द फैमिलीज विच आर बीइंग मोस्टली अफेक्टेड बाय दीज काइंड ऑफ अटैक्स. व्हाई? बिकॉज देयर डिपेंडेंसी रेशियो are more and the person who was on whom these person were dependent is no more. Fine. So these are the basic new terms which are being used in economics nowadays. So one is indicators of economic poverty on which we can see that this person is economically sufficient enough, they are earning, they are having, so they are known as rich people because levels of income are more and their consumption level is low, and these lack of literacy is there, lack of general resistance to malnutrition hai, health nahi achhi hai, poor lack of working hai, opportunities nahi hai unke paas, safe drinking water facility nahi hai, to in sare karanon se wo log poor kehlate hain, right. So today we have came to know about poverty and its causes of poverty and the indicators of poverty. In our upcoming lectures, we will be studying about poverty line and many more other terms which are related to the poverty as a challenge. So, see you very soon in our upcoming lectures. By that time, keep studying and keep going. Thanks for watching.